Assalamu alaikum and good evening viewers. Once again, I welcome you all wholeheartedly to my channel. And thank you very much for liking my channel, for sharing my channel. And session after session, we are seeing that the viewership is increasing, and definitely the success of this channel is dependent 100% on you all. And thank you for your contribution, making this channel a bit successful. Today, again, we have come up with a topic which we have discussed like a month and a half back, and when we discussed women empowerment in our society. After that session, we were bombarded with a number of questions via WhatsApp, on Facebook, on LinkedIn, that it is more important for us to let the female fraternity of our society to know about more women empowerment and to understand the hurdles and the social obligations women fraternity in our society in particular face on daily basis. Then we decided that what we will do is to invite a guest who belongs to the female fraternity of our society, who is an entrepreneur, and to understand directly from the horse's mouth that how ladies and the females can perform better and overcome those hurdles. So for that purpose, today I have invited Miss Nida Jafri on my show. Miss Nida is actually an architect by profession. She's also a pottery painter. Plus, she has started an initiative in Lahore by name called Nashte Wale. So she's an entrepreneur and she's doing it very successfully there. She has got 25,000 plus followers for it. And her unique sales pitch is basically the wedding breakfast, clay pot servings, and health diets. In addition to Nashte Wale, Ms. Nida is actually involved in corporate social responsibility activities also very actively. And she has a project by name called Abeyari, that is organic kitchen garden and organic salads. Plus, she's also running a pilot project in Lahore by training people how they can establish the kitchen gardens, organic kitchen gardens, and help themselves in a way. So I will welcome Ms. Nida Jafri on my show. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Nida. Wa alaikum salam. How are you? I'm pretty good. How about yourself? Perfectly fine. Great. Nida, I have already given a little bit of introduction of yours. It's so quite before too going much. Into the, excuse me? It's quite too much. I mean, that's an achievement of yours. Definitely, it has to be highlighted. And we wish you best of luck in your all endeavors, which you are doing it. And definitely, it's, I mean, you are kind of a role model for all the female fraternities who are actually struggling at this point in time to become a successful entrepreneur. Like yourself. So that is why we took this opportunity to have you on board so that the ladies who are facing those issues can overcome by learning from you. So going into the detail of this session, my first question is, which is actually troubling me since yesterday when we decided that we are going to go on this live session with you. Nashte wale. तो मेरा ये पहला सवाल है कि जिंदगी में ऐसी कौन सी ट्रेजेडी आई आपके साथ? क्या कभी क्या घर में नाश्ता वाश्ता नहीं मिलता था, कोई प्रॉब्लम थी या कोई? यू केम अप विद अ लिटरली आउट ऑफ द बॉक्स आइडिया एज नाश्ते वाले. तो व्हाट वाज द थॉट प्रोसेस और व्हाट वाज द आइडिया बिहाइंड इट? Okay,
I was actually serving as an artist in a very leading school of Lahore, and I always felt that, I really wanted to do something where I can be myself, number one. I can do what I wanted to. So ये कीड़ा तो बहुत अरसे से चल रहा था, और इसी बीच में आई यूज टू डू पॉटरी विद शहरजाद आलम. आई वॉज रियली गेटिंग इन्वॉल्व इन टू द कुकिंग एंड ऑल दीज थिंग्स, दो आई नेवर कॉल माई सेल्फ अ बिग शेफ और अ कुक और समथिंग, बट आई वॉन्टेड टू डू समथिंग वेयर आई जस्ट कैन डू वट आई वॉन्टेड टू. तो मैं उन दिनों में काम कर रही थी अपने स्कूल के साथ, और मैंने एक ऐसा आइडिया सोचा. वैसे था तो ये डिजास्टर ही, क्योंकि आई एम अ लोहारी माई सेल्फ, और पाए, निहारी, हरीसा, ये सब नाश्ते जो है ना, वो मतलब मेरे बचपन के इश्क हैं. आई ऑलवेज वांटेड टू हैव ऑल दिस विद द तिलोमाला कुलचा एंड ऑल. सो जब मैंने यहाँ पर डॉक्यूमेंट्रीज देखना शुरू की, और मीट पे बहुत बड़ा चैलेंज आ गया कि फला का मीट, ये मीट यहाँ से लेना है, ये यहाँ से नहीं लेना. सो फॉर क्वाइट अ लॉन्ग मैंने ना पाए खाए, ना निहारी खाई, ना हरीसा खाया. मैंने कोई ऐसी चीज खानी बिल्कुल बंद कर दी विच आई हैव टू एक्चुअली बाय, बिकॉज दो तो लोग रहते आप गुनाह की मुर्तकिब हो गई। हो गई ना, हो गई. और मैं नहीं, मेरे साथ बहुत सारे ऐसे लोग थे जो इस गुनाह में बराबर के शरीक थे. सो यूं ही जब मैंने क्ले पॉट पे काम करना शुरू किया, तो मैंने अपनी टीचर से ये बात की कि हाउ ब्यूटिफुल दैट टाइम वाज जब हम लोग क्ले पॉट में खाना पकाते थे, और वो घंटों पकता था, और उसका बिल्कुल फ्लेवर भी फर्क आता था. और मसूर की दाल पे ये बात हो रही थी, तो हमने डिसाइड, उन्होंने कहा व्हाई नॉट यू डू इट योरसेल्फ, यू आर केपेबल इनाफ, तुम सोचो इसके ऊपर. मैं घर वापस आई, और मैंने ये स्टोरी मैं इतनी बार सुना चुकी हूँ, तो मैंने वो अपने कुक से कहा कि हम आज मिट्टी के बर्तन में खाना पकाएंगे, और कुछ छोटे बर्तन में बाजार से खरीद के लाई, जिसमें एक्चुअली मैंने अगले दिन उनको पैक किया, और पैक करके आई गिफ्ट इट टू माई फ्यू फ्रेंड्स एंड माई फैमिली. जब वो खाना सबके घरों में गया, सो आई गॉट कॉल फ्रॉम एवरी वन, कहाँ से मंगाया, कहाँ से मंगाया. आई वॉज लाइक मंगाया तो नहीं, ये तो मैंने भिजवाया. सो नाश्ते वाले बेसिकली वहां से शुरू हुआ, और नाश्ते वाले को शुरू करने का पर्पज ये था, क्योंकि रिगार्डलेस द फैक्ट आई वॉज वेरी हैप्पीली सक्सेसफुली डूइंग माई जॉब, मेरा कोई इरादा नहीं था रिजाइन करने का. और मुझे ये लगता था कि 5 वर्किंग डेज आई विल बी वर्किंग, और मैं वीकेंड के ऊपर इस बिजनेस को हल्का हल्का सा लेके चलूंगी, और ये मैं वीकेंड के ऊपर सर्व किया करूंगी, और मैं वेडिंग ब्रेकफास्ट सर्व किया करूंगी, क्योंकि पैकेजिंग इज माई फील्ड एक्चुअली. आई लव टू पैक, आई लव टू ब्यूटिफाई फूड इन एनी वे. सो नाश्ते वाले इसलिए शुरू किया क्योंकि मुझे ब्रेकफास्ट की कमी आ रही थी. नाश्ते वाले इसलिए शुरू किया क्योंकि मैंने वीकेंड पे ही काम करना था. नाश्ते वाले इसलिए सर्व किया क्योंकि लाहौर में उस वक्त तक कोई ब्रेकफास्ट की कोई चीज ऐसी नहीं थी कि जहां से आप ब्रेकफास्ट अच्छा ऑर्डर कर सकते हो. तो नाश्ते वाले बन गया, और दैट वाज द बिगिनिंग ऑफ नाश्ते वाले एक्चुअली. Okay. Nita, my other question is that as you mentioned it, आपने खुद बताया भी that you are very much satisfied and content with your 9 to 5 jobs 5 days a week. I was You have not. a family. You was not. That was not. एक था मेरे अंदर मसला कि यार जो चैलेंज था ना अंदर, एक्चुअली वो ये था कि फॉर एग्जाम्पल आई वॉन्टेड टू पेंट समथिंग ब्लू, एंड योर बॉस आस्क यू टू पेंट इट रेड. इट्स अ सिंपल एग्जाम्पल. आई एम अ पर्सन जो कर कर ही नहीं पाता था रेड पेंट, कि मुझे ये ब्लू चाहिए तो ये ब्लू ही होगा. सो मुझे ऐसे लगता था समटाइम्स कि मुझे जॉब में ये चैलेंज आता था कि मैं कभी कभी रिस्ट्रिक्ट हो जाती थी. सो आई रियली वॉन्टेड टू डू समथिंग, एक तो जहाँ पे आप फुल ऑन, यू आर बॉस ऑफ योर ओन, और आप अपनी मर्जी से चीजें कर सकती हो. और दूसरा, मुझे हमेशा ये लगता था दैट आई हैव मोर पोटेंशियल, और ये जो मैं कर रही हूँ ना जॉब, दैट वॉज नॉट इवन 9 to 5, आई गॉट फ्री एट 2 o'clock, ये बहुत कम है जितना मुझे करना है. ये तो यहाँ फंसा हुआ था लाइक एनीथिंग सिंस फर्स्ट डे. Okay. तो बस All right. Okay. Now, what were the challenges? I mean, like definitely आप भी हमारे एक social circle के अंदर हैं, जहाँ पे
अक्सर और बेशतर वी कम अक्रॉस विद लेडीज, जो उनको एक होती है कि उनके ऊपर जो हमारी सोशल ऑब्लिगेशंस हैं या आपके उनको अपॉर्चुनिटीज उतनी नहीं मिलती हैं जितनी हमारे मेल फ्रेटर्निटी के मेंबर्स को मिल जाती हैं। अब डेफिनेटली जब आपने एक जॉब कर रही थी, सिंस यू हैव अ फैमिली, यू हैव चिल्ड्रन, और एकदम से आपको एक वीकेंड मिलता था वेयर यू कैन स्पेंड योर टाइम विद देम, अब आपने एकदम से कहा कि नहीं, मुझे अपना वीकेंड को भी यूटिलाइज करना फॉर योर एम्बिशन और फॉर टू फुलफिल योर एस्पिरेशंस, टू पुट इट इन अ राइट ऑर्डर। तो किस तरह से आप मैनेज करती हैं इन चीज़ों को, एक साथ आप तीन तीन चार चार चीज़ों को साइमल्टेनियसली लेके चल रही हैं? व्हाट इज द ट्रिक बिहाइंड इट? व्हाट इज द मैजिक वर्ड? और यू हैव गॉट सम मैजिक वॉन्ड, यू नो, यू जस्ट वेव इट एंड थिंग्स हैपन ऑटोमेटिकली? No, it never happened with anyone. ये सिर्फ फेरी टेल्स में होता है. सो एक्चुअली जब मैंने नाश्ते वाले को शुरू कर दिया तो मुझे विद इन अ मंथ आई हैव रियलाइज्ड कि दैट वाज दिस थिंग हैज सम पोटेंशियल और रिमार्केबल पोटेंशियल और इफ आई विल बी नॉट टेकिंग इट सीरियस इट विल बी अनफेयर विद दिस. और आई गो टू माय बॉस एंड आई रिक्वेस्ट. द फर्स्ट चैलेंज वाज एक्चुअली to really think out of the box that achhi salary, kids are totally free, 9 to subah 8 baje jana, 1 baje you are back home, weekends are free, chutiyon ke saath chutiyan. So jab maine sabse pehle I discuss it with my sister that I'm going to do that, she said, are you gone crazy? When I discuss it with my mother, she's like, no way, you will be in hell. When I discuss it with my husband, he said, okay, तुम्हें लगता है तो कर लो, क्योंकि उसको ये पता था कि अब मैं करके ही बाज आऊंगी क्योंकि ये मेरे दिमाग में आ गया. तो मैंने जब अपनी बॉस को जाके कहा दैट आई नीड टू रिजाइन बिकॉज आई एम परसुइंग समथिंग व्हिच इज रियली कमिंग अप गुड, उन्होंने भी यही कहा कि सोच लो, यू आर वेरी सेटल्ड, सब अच्छी पोजिशन में हो तुम इस वक्त. तो मैंने उनसे कहा कि लेट मी ट्राई, इफ इफ गॉड फॉरबिड इट डजंट वर्क आउट दैट वेल, सो फिर मैं कोई और काम कर लूंगी, कोई इतना बड़ा चैलेंज नहीं है. सो मुझे ऐसे लगता है आपके सवाल का जवाब जो है वो ये है कि बहुत सारे लोग, इवन मेरे अपने फैलोज जो सोचते हैं मगर कर नहीं पा रहे होते, क्योंकि उनको ये लगता है कि अगर हम ये इतना स्टेबल फेस छोड़ेंगे तो पता नहीं आगे, फेयर ऑफ अननोन जो है ना, एक्चुअली वो बहुत ज्यादा होता है. सो मैं मुझे वो फेयर ऑफ अननोन नहीं था, क्योंकि मुझे पता था कि मैक्सिमम क्या हो जाएगा ना, मैक्सिमम मैं फेल हो जाऊंगी, मैक्सिमम मुझे एक और नई नई नौकरी ढूंढनी पड़ेगी. सो एक तो मुझे लगता है बीइंग एन एंटरप्रेन्योर ये जो पहला रिस्क है ये लेना बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, बिकॉज आप अपने ख्वाब जब तक खुद पूरे करने के लिए खड़े नहीं होंगे तो कोई ऐसे कोई ख्वाब पूरा नहीं होता कि आपने सोचा और वो हो गया और सब चीजें आसानी से ही होती चली जा रही हैं. सो मैंने जब रिजाइन किया मैं एक रात के लिए थोड़ी अपसेट हुई कि यार मैं बहुत बड़ा रिस्क ले लिया, मगर फिर मैंने कहा अल्लाह वारिस है जो होएगा. और राइट आफ्टर 4 5 मंथ ऑफ माई रेजिग्नेशन आई वॉज एक्चुअली अर्निंग, इफ यू आस्क अबाउट इन टर्म्स ऑफ नंबर्स, आई वॉज एक्चुअली अर्निंग 3 times मोर देन माई सैलरी. सो फिर लगा बस ठीक है अब पार्टी करो. So right after this show, I'll be sending you my CV. Okay. So I mean, Nida, look, hearing it to you in detail. तो मैं अगर एक मैसेज समझूं, and correct me if I'm wrong or I have misunderstood it, तो आपने चैलेंज किया अपने आप को, आपने एक कंफर्ट जोन से निकाल के एक एंटरप्रेन्योरियल और एस्पिरेशन जोन में डाला। सो डोंट यू थिंक दैट जितने भी लोग हमें इस वक्त देख रहे हैं या बाद में इस सेशन को देखेंगे, तो अगेन आई विल से विच आई हैव बीन एम्फेसाइजिंग इट पर्सनली आल्सो, दैट द कंफर्ट जोन इज अ पॉइजन टू योर सक्सेस। I totally agree. क्योंकि जब मैंने आई यूज टू गो टू द नॉर्दर्न एरियाज, आई यूज टू ट्रेवल आउटसाइड द कंट्री वेन आई वॉज इन माई कम्फर्ट जोन. एक्चुअली जब मैंने नाश्ते वाले शुरू किया मुझे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि समटाइम्स मुझे एक्चुअली 3 3 दिन काम करना पड़ेगा और बिल्कुल विदाउट ब्रेक.
मुझे याद है कि फॉर गुड 2 years देर इज नो हॉलीडे, नॉट इवन अ सिंगल डे. और पिछले 2 साल से इट्स अ बिग, ये तो कोविड तो एक फेज आया ना, मगर मतलब जब मैं वीकेंड पे सोच रही होती हूँ तो वीकेंड पे काम ज्यादा होता है, जब मैं वर्किंग डेज में सोच रही होती हूँ तो जब मैंने कॉर्पोरेट की एक जिम्मेदारी ली, एक नया चैप्टर खोला, तो मैं 5 वर्किंग डेज कहीं नहीं जा सकती. सो यस, इट वाज एट आई वाज इन अ ग्राइंडर एक्चुअली फॉर गुड 2 2 इयर्स. और मेरी फैमिली ने बिल्कुल रिटेलिएट किया कि ये क्या, मेरे बच्चे, माय सन वाज 4 इयर्स एंड ही वाज वेरी हैप्पी बिकॉज और कुछ नहीं मिलता था तो हम उन्हें नॉर्दर्न एरियाज ले जाते थे, एंड दे वर लाइक यू आर ऑलवेज बिजी, यू आर ऑलवेज बिजी. और चेरी ऑन द टॉप, जब कोविड आ गया तो हम बहुत ज्यादा लाइव सेशंस में बैठना शुरू हो गए और हम यूं मिलना शुरू हो गए. सो बच्चे एक वक्त उस पर भी रिटेलिएट कर जाते थे कि टू मच हो गई है उनके साथ. तो इसका जवाब ये है कि बीइंग वुमेन, जो सबसे बड़ा चैलेंज आता है वो ये आता है कि एक्चुअली आपकी जो सेल्फ होती है ना, योर सेल्फ वैल्यू, आप उसको ना खुद आइडेंटिफाई करते हैं और ना सबको कराते हैं. मतलब नाउ आई हैव टू टेल माई चिल्ड्रन दैट अम्मा इज इट सेल्फ अ इंडिविजुअल, और जैसे बाबा हैज टू गो समवेयर एंड यू वैल्यू इट, इफ आई हैव टू गो समवेयर इट्स इक्वल. सो बीइंग वुमेन एक्चुअली सबसे पहले तो आपको अपने सवालों के सारे जवाब अपने अंदर क्लियर करने होते हैं और फिर मूव ऑन करना होता है, क्योंकि इफ यू डोंट टेक योर वर्क सीरियसली द वे अ मैन यूजुअली टुक इट, तो फिर आपका सक्सेस रेशियो उस तरह नहीं होता. सो आई कैन नॉट बी अवेलेबल टू माई किड्स ऑल द टाइम द वे माई हस्बैंड इज नॉट अवेलेबल टू देम. सो वी हैव टू मेक फ्यू कॉम्प्रोमाइजेज एंड एडजस्टमेंट्स बिटवीन ईच अदर के कैसे लेके चलना है घर को. Sounds good. आपने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि when you floated this idea within with your family, so your mother was the one who actually had some apprehensions, then your sister was the one who had a little bit of an apprehensions, but when you discussed with your husband, he was the one who encouraged you. ठीक है, तो आज के बाद हम इस फ्रेज को चेंज कर सकते हैं कि बिहाइंड एवरी सक्सेसफुल वुमन स्टैंड्स अ मैन. बिल्कुल बिल्कुल कर सकते. ठीक है, thank you very much. Now, in continuation to my this question, well, hats off to your husband, no doubt on that. अब इस टॉपिक के ऊपर जो सबसे इंपॉर्टेंट जो एसेंस ऑफ दिस सेशन है उसके ऊपर मैं आना चाह रहा हूं. हाउ इंपॉर्टेंट डू यू रियली थिंक कि अगर के खवातीन को जो फैमिली के अंदर मेल मेंबर्स होते हैं, चाहे वो हस्बैंड हो, चाहे वो भाई हो, चाहे वो फादर हो, चाहे वो बेटा ही क्यों ना हो, दे प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल के एक एक खातून को उसके ड्रीम्स, उसकी एस्पिरेशंस, उसकी इंस्पिरेशंस, उसके एम्बिशंस को अकॉम्प्लिश करने में वो किस तरह से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं. Okay, I personally feel it's not just that I'm very, blessed. I think every woman is. जब पहली बार मैंने ये आइडिया अम्मी से डिस्कस किया, सो एक्चुअली वो अम्मी नहीं थी जो ये कह रही थी कि डोंट डू दिस. वो उनका फियर ऑफ अननोन था, कि सबसे बड़ा उनके दिमाग में खौफ ये होएगा कि मे बी मेरा बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट डेवलप हो जाएगा मेरे हस्बैंड के साथ, बिकॉज आई विल नॉट बी अवेलेबल टू हिम ऑल द टाइम. सो शायद उन्होंने मुझे इसलिए रोका. और अभी भी जब वो ये देखती हैं दैट ही इज द बिगेस्ट सपोर्ट आई हैव, सो एंड राइट आफ्टर हिम माई फादर, ही बिकम माई बिगेस्ट सपोर्ट, राइट आफ्टर हिम माई ब्रदर, ही बिकम माई बिगेस्ट सपोर्ट. बट अगेन, इसका पहला पहला सवाल, पहली बात भी यही थी और एंड भी यही पर, कि जब तक आप किसी को नहीं बताते कि आई एम अ ह्यूमन बीइंग, आई एम इक्वली इम्पॉर्टेंट, आई हैव अ सेम ब्रेन, आई हैव अ सेम हार्ट, आई हैव अ सेम फंक्शनैलिटी द वे यू हैव, हमारे साथ होता क्या है, वी बीइंग वुमेन हम ही हर वक्त कॉम्प्रोमाइज और सेक्रीफाइस नोट पे लगे रहते हैं. फॉर एग्जाम्पल, आई वेक अप एट 8 o'clock एवरी डे. मेरा बेटा उठता है 10 बजे. इफ ही इज अप एट 10 o'clock, आई कैन गिव हिम breakfast. If he wakes up at 12 o'clock, so I have taught him that, Mister, you have to suffer some, because right 12 o'clock is my packing time and I have to be in the kitchen with my team.
ईदर यू वेक अप अर्ली, ईदर यू सफर समहाउ. सो जब अगर मैं बीइंग मदर सोचूं, सो जैसे ही मेरा बेटा उठा और मैं सब कुछ रोक दूं और मैं अपने 20 वर्कर्स को कहूं कि आप लोग रुक जाएं, मैं अपने बेटे को नाश्ता करा के आऊं, सो ये फर्क होता है शायद एक औरत और एक मर्द के काम करने में. यू नो व्हेन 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 अ मैन इज वर्किंग ही इज जस्ट वर्किंग, व्हेन अ वुमन इज वर्किंग शी इज नॉट जस्ट वर्किंग, शी इज थिंकिंग ऑन 200 ग्राउंड्स. मेरी फ्रेंड का फोन आ गया तो मैं उसको नो नहीं कह सकती. सो मैंने बिजनेस में सीखा, लर्न टू से नो टू पीपल. इफ आई एम बिजी आई एम बिजी, इफ आई वॉन्ट टू स्लीप आई वॉन्ट टू स्लीप, इफ आई वॉन्ट टू वर्क टिल 3 o'clock इन द नाइट आई कैन वर्क, आई डोंट नीड एनीबडीज परमिशन फॉर दैट, आई एम सॉरी. एंड यस, आपकी बात 100%. अगर किसी मर्द की जिंदगी में एक औरत बहुत इंपॉर्टेंट होती है, सो अगर उस औरत की जिंदगी में कोई मर्द उसको सपोर्ट नहीं बना होता ना, समटाइम्स एट 3 o'clock आई नीड टू गो टू विजिट अ साइट, एट दैट टाइम आई नीड माई ड्राइवर, एट टाइम आई नीड माई गार्ड, दैट टाइम आई नीड माई हस्बैंड. सो ये सारे मर्द ही होते हैं जो मेरे साथ होते हैं, तो मैं वो सब कर पा रही होती हूँ जो मैं करती हूँ. Okay, perfect, sounds good. What are going to be your जो हमें देख रही हैं खवातीन या बाद में देखेंगी, एक आपका एक एक्सपीरियंस कदा शेयर करके कि हम बहुत सारी निदा को इन फ्यूचर में देखें. एक निदा नाश्ते वाली हैं तो कल को कोई दोपहर के खाने वाली आए, फिर रात के खाने वाली आए, और बहुत से एंटरप्रेन्योर्स को हम देखें और इन डिफरेंट फील्ड के अंदर देखें. तो टू निप द बट, व्हाट डू यू थिंक इज द ट्रेड सीक्रेट बिहाइंड योर सक्सेस? नाउ ये तो आपने मुझे बता दिया कि यू टुक योर वर्क वेरी सीरियसली. डेफिनेटली वंस अ मेंटोर ऑफ माइन टोल्ड मी, इफ यू आर नॉट गोइंग टू टेक योर बिजनेस सीरियसली, द बिजनेस इज नॉट गोइंग टू टेक यू सीरियसली. ट्रू, ठीक है, एंड आई फर्मली बिलीव ऑन दैट. तो एक तो बिजनेस का, लेकिन वो बिजनेस की अपॉर्चुनिटी जो है वो किस तरह से वो अवेल कर सकती हैं, और उसके लिए क्या ऐसे प्रीरिक्विजिट्स हैं कि जिसको उनको करना बहुत जरूरी है बिफोर इंप्लीमेंटिंग दैट आइडिया. अबाउट 2 years back जब मैंने नाश्ते वाले को शुरू किया, तो मेरे से 15 साल पहले से लोग सेम बिजनेस कर रहे थे, मेरे से 6 साल पहले से लोग सेम बिजनेस कर रहे थे. दे वर ऑल वेमेन ऑफ माई एज, मेरे से बड़े, अमेजिंगली एक्सपीरियंस्ड पीपल के शायद वो सूंघ के बता सकते हैं कि क्या पक रहा है. जो एक चीज औरतें नहीं करती वो है ब्रांड बिल्डिंग. जब मैंने ये इनिशिएटिव लिया था कि मैंने किचन चलाना है, मैंने होम बेस्ड किचन चलाना है, सो कॉन्सेप्ट मेरा भी वही था. आई वॉन्टेड टू बी विद माई किड्स, आई वॉन्टेड टू स्टे होम. मुझे रिजर्वेशन थी, मैं काम वालियों के पास अपने बच्चे नहीं छोड़ सकती थी, बच्चे छोटे हैं. मगर जो मैंने डिफरेंट किया वो ये था, लाहौर में अगर आई नो 6,000 वेमेन जिन सबके होम बेस्ड किचन हैं, सो वाई नाश्ते वाले इज नाश्ते वाले, बिकॉज नाश्ते वाले वर्क ऑन द ब्रांड बिल्डिंग फ्रॉम डे फर्स्ट. ये जो आबियारी का CSR का प्रोजेक्ट शुरू किया गया, I don't know even a single home-based woman in Lahore who has a kitchen and ever even think and talk about CSR. Though we are, they're MBAs, they're all these people. सब लोग काम कर रहे होते हैं मगर ब्रांड बिल्डिंग नहीं कर रहे. एक एक कमी ये है. दूसरी चीज जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है वो ये है कि यू नो एवरीथिंग इज नॉट जस्ट बाइंग एंड सेलिंग. If I'm on this, I'm with you at the moment. We are going to spend 40 minutes. It's not because I'm going to sell anything to you, neither you are going to buy anything from me. Actually, this is the purpose of brand building of myself. It's a brand building of my brand. And it's something whoever is going to listen to all that will get to know who I am. So, iski shadeed kami pai ja rahi hai in so many fields. It's not just the home-based kitchens and all. Aabiyari ka concept actually, मुझे किचन गार्डन बनाना ही था अपने लिए, और मुझे ये लगा कि अगर मैं अपने किचन गार्डन पे काम करूंगी, सो व्हाई नॉट आई आस्क माय ऑल अदर फ्रेंड्स हु आर इंटरेस्टेड इन दिस प्रोजेक्ट एंड लेट्स डेवलप 20 किचन्स इंस्टेड ऑफ वन किचन. बिल्कुल एग्री, काम ज्यादा करना पड़ेगा, आइडिया थोड़ा ज्यादा है,
मगर बात वही कि जब आप बांट के चलते हैं, व्हेन यू बिलीव ऑन कोलैबोरेशन, औरतों में एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, कोलैबोरेशन से बहुत ज्यादा डरती हैं। मैं किसी को कहती हूँ ना, लेट्स, मतलब आई डोंट मेक केक्स माई सेल्फ, बट व्हेन आई आस्क समवन, लेट्स कोलैबोरेट, लेट्स राइट अ डॉक्यूमेंट विद ईच अदर, आई विल एंडोर्स यू बिकॉज आई केटर बर्थडेज, आई केटर वेडिंग्स, आई केटर एवरीथिंग, एंड आई विल टेल पीपल दैट यू आर अ को पार्टनर विद मी हु आर यू नो प्रोवाइडिंग केक्स टू मी, आई विल ब्रांड यू। फॉरन से पीछे हट जाती है, पता नहीं क्यों डर जाती है कि इफ दे साइन अ डॉक्यूमेंट विद मी, मैं तो उनसे कुछ भी नहीं लेने वाली। मगर और जब तक आप कोलैबोरेट नहीं करते, आप साथ खड़े नहीं होते, आप हिम्मत नहीं करते, यू कैन नॉट डू व्हाट यू एग्जैक्टली वांटेड टू डू, फिर 16 साल में भी आप वहां नहीं पहुंच पाते। तो आपका बॉटम लाइन आपका ये है कि हमारे यहाँ अभी भी थोड़ा सा लोगों के अंदर फियर फैक्टर है चेंज को एक्सेप्ट करने का और कंफर्ट जोन से बाहर निकलने का, क्योंकि वो जो खवातीन जिनके आप एग्जांपल्स दे रही हैं, दे आर वेरी मच सेटिस्फाइड इन देयर कंफर्ट जोन। जैसा हो रहा है ठीक है, चल रहा है चलने दो, राइट? तो उनको वो एक स्टेप आगे बढ़ने में उनको फियर फैक्टर है उस कंफर्ट जोन से निकलने में, या उस बिल्कुल चेंज को ऐसे ही, एक्सेप्ट करने में, टू टेक द थिंग्स टू द नेक्स्ट ब्रॉडर स्पेक्ट्रम के ऊपर बात करने में उनको फर्क आता है। परफेक्टली फाइन। आबियारी, योर CSR प्रोजेक्ट, ऑर्गेनिक किचन गार्डन, सब्जियां खिला रही हैं लोगों को, तो व्हाट डिफरेंस डज इट मेक फ्रॉम द कन्वेंशनल मोड ऑफ, कन्वेंशनल नहीं कहूंगा, जो कि आप समझ लें कि मार्केट वेजिटेबल्स और इस ऑर्गेनिक के अंदर, हाउ डू यू कन्विंस अ पर्सन के वो ऑर्गेनिक की तरफ ज्यादा ट्रेंड करें, डिस्पाइट द फैक्ट ड्यूरिंग कोविड द वर्ल्ड हैज टेकन अ स्टेप बैक टूवर्ड्स द ऑर्गेनिक फूड अगेन, लेकिन क्या इसका रीजन है, इसका आपके दिमाग में क्या था कि ऑर्गेनिक की तरफ? जब कोविड आया, एक्चुअली देर वर सो मेनी हर्ब्स, देर वर सो मेनी वेजिटेबल्स, आई वॉज नॉट इंट्रोड्यूस टू एवर, आई डोंट नो बिफोर कोविड वट इज मोरिंगा, लाइक आई वॉज क्लूलेस। जब कोविड आया और मैंने बीट रूट सर्व करना शुरू किया, मैंने मोरिंगा पाउडर को एज अ इम्यूनिटी बूस्टर एड ऑन करना शुरू किया सूप्स में, बिकॉज यू माइट डोंट नो बट लाहौर में आई वॉज द फर्स्ट किचन हु वॉज सर्विंग कोविड पेशेंट्स डायरेक्टली for good 4, 5, 6 months, and we start with 20 people initially, and then it turned out like we were serving PKLI, we were serving services hospital and everyone in that phase. So मैंने बहुत पढ़ा भी और बहुत experience भी किया that vegetables have a magic actually. So तब से बस ये यहाँ पर फंसा हुआ था. Very recently I come across a group of children, they were from agriculture university, and they said like why not you collaborate with us again. I collaborate with them, and I told them that I don't have that huge lawn of me, but I do have a very huge rooftop, I do have a big terrace, so will it work agar aap log mere liye kitchen garden develop karein, and at least for my kids. Like maine ye sikha ki ek 14 inch ke paude mein आधा किलो टमाटर ग्रो होता है, फिर एक वक्त गुजर जाएगा, 6 महीने के बाद उसमें नई तरह की वेजिटेशन करनी पड़ेगी. तो जब मैंने इसको पढ़ा, जब मैं उनके साथ बैठी, मैंने इसके साथ कुछ पेपर वर्क किया, सो आई कम अक्रॉस दिस आइडिया लाइक विद नो इन्वेस्टमेंट, लाइक मे बी विद 15 से 20 हज़ार रुपए की इन्वेस्टमेंट से आई कैन ग्रो माई ओन किचन गार्डन. सो आई इनिशिएट एंड फ्लोट दिस आइडिया इन माई सर्कल कि इफ एनीबडी एल्स इज इंटरेस्टेड लेट्स डू इट टुगेदर. अगर हम 20 किचन गार्डन डिवेलप करते हैं और हम लाहौर के 20 एरियाज में वो किचन गार्डन डिवेलप करते हैं, सो लेट्स कंसिडर इट अ मॉडल, और उसके बाद हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं. और लाहौर में गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स, लाहौर की साइड एरियाज के गवर्नमेंट स्कूल्स में इतनी इतनी जगह खाली है, आई कैन नॉट टेल यू. द आइडिया वाज एक्चुअली इफ दे डू वेजिटेशन देन एंड देयर वी विल माइट बिल्ड सम शॉप्स आउटसाइड दो स्कूल्स, ऑल दो चैरिटी स्कूल्स एंड ऑल दिस. एंड इवन मैंने उनको सबसे पहले ये कहा था कि अगर कोई और आपकी ब्रोकली खरीदता है या नहीं खरीदता, आई विल बी द फर्स्ट बायर माई सेल्फ जो शायद आपसे ऑर्गेनिक चीजें खरीद लें, एंड आई एम नॉट इंटरेस्टेड कि मैं 100 रुपए की ब्रोकली को 800 रुपए की बेचूंगी. द पर्पज इज आई विल बाय फ्रॉम यू एंड आई विल एड इन माई सैलड्स, बिकॉज मेरे घर के किचन गार्डन में इतनी वेजिटेबल तो नहीं हो सकती कि मेरा ब्रांड उसको सर्व करना शुरू कर दे. सो दिस इज द आइडिया एक्चुअली. So very soon we will be expecting a dish called organic aloo ki tarkari.
नो, एटलीस्ट फॉर योरसेल्फ. द आबियारी हैज नो नो इंटेंशन, ऑनेस्टली स्पीकिंग, टू सेल इट ऑन अ वेरी हाई प्राइस. मैं आपको एक बात बताती हूँ, मेरे घर पे कुछ गाजर आती है, कभी कभी वो ऐसी होती है कि वो पीछे से ब्लैक हुई होती है. वी हैव दो सीवरेज लाइन्स इन लाहौर, वो सारी गाजर वहां पर उगती है. सो द पॉइंट इज, थिंक व्हाट वी आर ईटिंग. हम स्ट्रॉबेरी वहां की उगी खाते हैं, हम क्यूकम्बर वहां का उगा खाते हैं. सो व्हाई नॉट टू हैव सम गुड थिंग इन लाइफ. एंड आई हैव नो इंटेंशंस टू अर्न मनी फ्रॉम इट एट द मोमेंट एट ऑल. इट्स जस्ट अ कॉज, इट हैज नथिंग टू डू विद द ऑर्गेनिक आलू की तरकारी. इट्स जस्ट यू नो इन द माइंड के प्लीज ग्रो योर सेल्फ, वाई नॉट. परफेक्ट, साउंड्स गुड. हेल्थ कॉन्शियस, हेल्थ डाइट जो है लास्ट टॉपिक ऑफ आवर्स टुडे बिफोर वी कंक्लूड. ये क्या है हेल्थ डाइट? यानी कि थोड़े दिनों बाद आप सर्व कर रही होंगी शुगर फ्री पाए या नो अच्छा, इसका भी जवाब दे देती हूँ. जी. बहुत सारे लोगों को ये लगता है, जैसे आई ईट एवरी थिंग, आई ईट देसी घी के पराठे, आई ईट पाए, आई ईट बस यू नेम एंड आई ईट, आई यू नो आई एम अ फूडी फ्रॉम दैट पार्ट. लोगों को ये लगता है कि पता नहीं, शायद मैं 20 ग्राम ये खाती हूँ, 14 ग्राम ये खाती हूँ. इट्स नॉट लाइक दैट. आई आई ईट इन पोर्शंस एंड आई टेल पीपल के खुदा का वास्ता ईट इन पोर्शंस, यू नो यू विल बी परफेक्टली फाइन. आप मतलब एक दफा बैठ के 2.5 नान ना खाएं. लाहौर में अगर आप आते जाते हैं तो दस्ती हमारा तो हमारी तो हॉबी सिर्फ खाना खाने. सो आई डू बिलीव हेल्थ डाइट का कॉन्सेप्ट ये था कि यू नो ईट क्लीन. आप प्रोटीन को सवाई सॉलिड गोश्त के, नट्स की फॉर्म में भी कंज्यूम कर सकते हैं, आप वेजिटेबल की फॉर्म में भी प्रोटीन को, लो कार्ब्स. अच्छा, ये भी वैसे कोविड के टाइम पे मुझे डिस्कवर हुआ कि इम्यूनिटी बूस्ट के लिए जब हमें पेशेंट्स को खाना भेजना पड़ा तो उन्होंने हमें, डॉक्टर्स ने ये गाइड किया कि प्लीज सेंड हाई प्रोटीन एंड लो कार्ब डाइट्स, यू नो इट विल हेल्प देम टू बूस्ट इम्यूनिटी. और बिल्कुल उसी के फौरन बाद जब माई ऑल दोज पेशेंट्स वेंट बैक टू द रेगुलर लाइफ, दे ऑल कॉन्टेक्टेड मी कि अगर आप हमें मील भेजना शुरू कर दें. सो उस वक्त हमने क्लीन डाइट का एक कॉन्सेप्ट निकाला था जिसमें बेसिकली हम कुछ भी नहीं करते. और मैं तो लोगों को बता भी देती हूँ कि प्लीज, माय पर्पस इज नॉट एक्चुअली टू जस्ट बाय फ्रॉम नाश्ते वाले. इट्स नॉट पॉसिबल कि पूरा लाहौर नाश्ते वाले को ही खा रहा हो, पूरे लाहौर ने अपना खाना बनाना है. बट सिंपल, अगर आप एक चीज को स्टीम फॉर्म में खा सकते हैं और फ्राई को कम कर सकते हैं तो प्लीज डू इट. इसके लिए किसी ब्रांड की जरूरत नहीं है आपकी. सो ये तो एक ऐसी एडवोकेसी है जो मैं वैसे ही करती रहती. That's good. We are concluding our show, Nida, and I will appreciate and request you that uninterrupted, I'll give you 1 minute or 2 minute, whatever your time you want. कि वो ख्वातीन जो इस वक्त आपको देख रही हैं या आपको एक रोल मॉडल समझ सकती हैं, I'm getting the comments. कोई कह रहा है give more power to Nida. तो ठीक है, we'll send a cart of Red Bull to her after the show. और उसके अलावा आ रहा है कि wonderful work done. उन खवातीन को इन पर्टिकुलर 1 से 2 मिनट आप लेना चाहें ले लें, एक मोटिवेशनल स्पीच कहें या मोटिवेशनल आप स्टेटमेंट देना चाहें इन अ क्रिस्प लाइन, कि वो भी जो अपने इर्द गिर्द उनके बाउंड्रीज हैं विच इज वेरी अनफॉर्चुनेट हैं, उनको उनसे वो बाहर निकल नहीं पा रही हैं, तो किस तरह से वो उन हर्डल्स को बाईपास करके अपने ड्रीम्स, अपने आजकल की दुनिया ये है कि लड़कियां प्लेन उड़ा रही हैं, ठीक है, एयरलाइंस के अंदर है, बैंक्स के अंदर है, और आई मीन दे आर ऑलमोस्ट एवरीवेयर, और तो उनको उस लीग में लाने के लिए आप क्या उनको मैसेज देना चाहेंगी? अनइंटरप्टेड आई हैव गिवन यू एज मच टाइम एज यू. थैंक यू सो मच फैसल. मुझे ये लगता है कि यू नो बीइंग वुमेन, चैलेंजेस हमेशा से थे. व्हेन आई वाज यंग चैलेंजेस तब भी थे, चैलेंजेस आज भी हैं, चैलेंजेस मेरे फ्यूचर में भी होंगे. बट द पॉइंट इज के वी हैव टू मूव ऑन. नंबर वन, आई ऑलवेज डू स्ट्रांगली डू बिलीव के बिलीव इन योर सेल्फ, और फिर आपका और अल्लाह का मामला है. एक्चुअली आपने अपने आप पर यकीन कर लिया
तो फिर कोई रोक नहीं सकता। और सबसे बड़ी बात कि स्टॉप प्लीजिंग पीपल, बी योरसेल्फ। अगर अगर मैं खुश नहीं हूं तो मैं किसी को कैसे खुश कर सकती हूँ? इफ आई एम नॉट हैप्पी, आई कैन नॉट लिव अ हैप्पी लाइफ, नीदर विद माई हस्बैंड, नीदर विद माई मदर, नीदर विद माई फादर, नॉट विद माई किड्स एंड एनीबडी। सो स्ट्रॉन्गली आई हैव सो मेनी फ्रेंड्स जिनको मैं फोन करती हूँ तो मैं अपसेट हो जाती हूँ कि यार ये इंसान है, दे आर नॉट अलाउड टू पुट देयर पिक्चर ऑन द डीपी मैन, लाइक वट इज दिस? सो फॉर श्योर डू ड्रीम, बिलीव ऑन योर ड्रीम्स, थिंक आउट ऑफ द बॉक्स, एंड आप अपने आप को खुश करें। और जब आप अपने आप को खुश करते हैं तो ही आप अपने शौहर को, आप अपने बच्चे को, आप अपने वर्कर्स को खुश कर सकते हैं। और दूसरी बात, जो हम सबसे ज्यादा जुल्म करते हैं, हम बात नहीं करते। फॉर एग्जाम्पल, आई वॉन्ट टू वेयर येलो एंड माई हस्बैंड सेड तुम येलो में काली लगोगी, तो उसे बोलो यार स्टार्ट वेयरिंग येलो इन योर ओन हाउस मैन, पहन लो। और 5-4 दफा जब लगे, यकीन हो जाए कि मैं प्यारी लग रही हूँ येलो पहनकर, तो बस ठीक है फिर। कि पहनना अपने लिए है, खाना अपने लिए है, जीना अपने लिए है। और अब मुझे वक्त के साथ साथ लग रहा है कि जिंदगी इतनी छोटी है और मेरे पास इतने प्लान्स हैं कि मुझे लगता है कि अगर मेरे पास 100 साल भी और हो ना चीजें करने के लिए तो कम है। मतलब आई हैव सो मच। और अभी आबियारी जब से मैंने शुरू किया है, आबियारी में आई इनवाइट एवरी पर्सन। जब वो सब वॉक्स ऑफ लाइफ और सब एज ग्रुप के लोग आते हैं, अब वो आके मुझे ये कह रहे होते हैं, थैंक यू सो मच, तुमने ये इनिशिएट किया, वी हैड वंडरफुल टाइम, बहुत मजा आया। पिछले परसों मैंने अभी आबियारी के लिए सबको जिना बाग में बुलाया हुआ था। कोई 27 साल के बाद गया, कोई 20 साल के बाद गया, कोई 17 ईयर्स के बाद गया। अरे भाई, लाहौर शहर में इतना सा एक गार्डन है, अपने घर से गाड़ी निकाल के वहां जाने को दिल करता है तो चले जाओ। उसकी कौन सी कोई टिकट लगनी है, या कोई हर दफा एक निदा जाफरी का इनवाइट थोड़ी ना आएगा जिंदगी में कोई अगला काम करने के लिए। सो आई जस्ट हैव वन आइडिया एंड आई जस्ट हैव वन रिक्वेस्ट कि अपने दिमाग में सोचें, जो दिल करता है वो करें, लोगों का कंसेंट जरूर लें मगर इजाजत ना लें। आई एम सॉरी, मतलब आई डू बिलीव, जब मैं छोटी थी तब मैं अपने अब्बा को ये कहती थी कि मैं आपको, वो मुझे कहते थे तुम मुझे पूछ रही हो कि मुझे बता रही हो? सो एक्चुअली अगर कुछ मैंने करना है तो मुझे अपनी बाउंड्रीज किसी हद तक पता है, मैं एथिकली जितना कॉम्प्रोमाइज कर सकती हूँ बस उतना ही करना चाहिए। इतना पागल नहीं होना चाहिए कि आप अपने आप को मारना ही शुरू कर दें। और दूसरा, प्लीज कोलैबोरेट करें, कोलैबोरेट औरतों से करें, कोलैबोरेट मर्दों से करें, कोलैबोरेट दुनिया से करें। मिलके चीजें करने से बहुत आसान हो जाती है। ये दो काम कर लें तो बस सब कुछ ठीक ही ठीक है। यू स्टार्ट लिविंग योर सेल्फ। Well, thank you very much, Nida, for your kind note. And definitely, वो तमाम ख्वातीन जो हमें देख रही हैं, there is Nida, and there are going to be rather many many Nidas in the country. But on the contrary, there are many ladies who want to be Nida, but unfortunately, they cannot be because of whatever whatsoever reason. So now you have got your expert idea from. Nida, that how you can overcome your fears, how you can overcome your hurdles and still make a brand. Male fraternity, my last message is going to be support the female members in your family. A man is not as strong by controlling women. A man is more stronger by supporting women. So do share, do let them share their ideas with you. And chip in your positive note, your positive idea, and support. Their success is going to be your success. So definitely, उस चीज को पॉजिटिव लें, rather being sarcastic और pinpoint करने से बेहतर है उनको सपोर्ट करें. अगर कहीं बिजनेस में ऊंच नीच हो जाती है, वो सबसे हो जाती है. मैंने अपनी जिंदगी में बहुत ऊंच नीच की है, फिर भी सपोर्ट करें उनको. एंड लेट द वेमेन हैव देयर ओन आइडेंटिटी in the society. At the end of the day, it is going to be your success, the country's success, and the social success. Thank you, Nida, for coming on my show at such a Pleasure. short notice. And Thank you so much. definitely once I'll be in Lahore,
सो डेफिनेटली आई वुड लाइक टू हैव अ नाश्ते वाले ब्रेकफास्ट एनी टाइम एंड देन एंड देन आई बी इन टच विद यू ऑल्सो आफ्टर द शो ऑल्सो. थैंक यू वेरी मच निदा फॉर कमिंग ऑन द शो. वी रियली थैंक अप्रिशिएट योर यू टाइम एंड योर काइंड जेस्चर एंड योर काइंड नोट्स टू द लेडीज विच यू हैव पास्ड ऑन. थैंक यू वेरी मच. टेक केयर. थैंक यू गेस्ट. थैंक यू व्यूअर्स फॉर वॉचिंग माई शो टूडे. Do send us your questions if you have afterwards. And definitely, we will try to get in touch with Nida and get back to you with our replies ASAP. And do watch this show afterwards also. Thank you very much. Take care. So long. Khuda Hafiz. Allah Hafiz. Thank you. Bye-bye. Thank you.